Good evening, friends. Assalamu alaikum. Namaste. Hope you all are fine by bless of Almighty. मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ एक बार फिर से। मैं आपका दोस्त एंड होस्ट डॉक्टर संजय कुमार। दोस्तों, आज फिर हम एक और दिलचस्प मौजू के साथ, दिलचस्प टॉपिक के साथ आए हैं। उम्मीद है ये टॉपिक आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है कफिंग, जैसे हम उर्दू में खांसना कहते हैं। दोस्तों, कफिंग क्यों होती है और कफिंग क्या है? सबसे पहले हम बात करते हैं व्हाट इज कफिंग। कफिंग क्या है? दोस्तों, ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो हमारे एयरवेज को, हमारे गले को साफ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। बॉडी इस्तेमाल करती है इसे, और जो किससे हमारे गले को और हमारे एयरवेज को साफ करती है? म्यूकस से, और दूसरा जो है पोलन से, डस्ट से और अदर इरिटेंट से। सिंपल लफ्ज़ों में मैं बोलूँ तो इट इज़ अ रिफ्लेक्स एक्शन टू क्लियर आउट आवर थ्रोट, आवर एयरवेज, टू गेट रिड म्यूकस एंड पोलेंस एंड डस्ट एंड अदर इरिटेंट्स आउट ऑफ द बॉडी। तो ये दोस्तों, कफ जो है ये कुछ दिनों से लेके कुछ सालों तक, कुछ महीनों से लेके सालों तक भी हो सकती है, कुछ अरसे से लेके। तो इसलिए इसको कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहले जो है कफ जो 3 वीक तक अगर कफ हो या खांसी हो तो उसे हम अक्यूट कफ कहते हैं। 3 से लेके अगर ये 8 वीक तक हो, फिर नॉर्मल हो जाए, 3 वीक से लेके 8 वीक तक हो, फिर भी बैक टू नॉर्मल हो जाए, तो इसे हम सब अक्यूट कफ कहते हैं। 8 वीक से लेके ज़्यादा कफ हो, माना 8 वीक से ज़्यादा हो, तो उसे हम क्रोनिक कफ कहते हैं। क्रोनिक कफ जो ख़ास तौर पे जो क्रोनिक स्मोकर होते हैं, ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं लोग, उनमें पाई जाती है। और बीमारियों में ये ज़्यादातर जो मोस्ट कॉमन है वो COPD में पाई जाती है। दोस्तों, हमने आज डिस्कस किया व्हाट इज कफ, कफ क्या है, उसकी डेफिनेशन करी, और तो कुछ कफ की कैटेगरीज हमने डिस्कस की। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगली वीडियो में हम आएंगे कफ के काजेस क्या हैं वो डिस्कस करेंगे। तब तक आप मुझे इजाज़त दीजिए। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर संजय आपसे इजाज़त लेता हूँ। अपना ख्याल रखें, SOP पे अमल करें, एक दूसरे से 6 फुट का फासला रखें बात करने के वक्त। बाहर से जब घर आए तो अपना हाथ अच्छे से धोएं। ये ना सिर्फ आपकी सेहत नुकसानदायक है, अगर आप ये नहीं करेंगे तो और आपके अपनों के लिए भी नुकसानदायक है। बहुत बहुत शुक्रिया।